Hello everyone, I welcome you all to the Society of Free Educators, session 7 of Communication Skills, Development and Learning class. So let's have a quick recap of what we have learned earlier. We have not learned anything in the previous session, but we have done a podcast, which was very enjoyable. Every one of you participated. I feel very happy. I got a good chance to interact with you guys. We shall have our हाँ next podcast. Um, समझा we shall have the next podcast when अरे in on the 12th session, okay, or after 12th session, because after every 6 sessions we have a podcast. So I request everyone to be there and participate as much as you can in order to increase your vocab and in order to increase your speaking skills. So let's move on with the session today. We shall study ways to speak quietly in low voice. Now, why we have to study how to speak quietly in low voice? देखो, आज जो हम पढ़ेंगे ना पहले वो है धीमी आवाज में किस तरह से नहीं बात यार की जाती है या किस तरह के तरीके हैं जो धीमी आवाज में बात करने के. ए, Naval, इनकर यही बात ही है guys, make sure you mute your mic. Everyone is disturbed. Okay, so there are typical. का नवल माइक बंद कर दे भाई. So there are mostly there are three ways that are most commonly used to speak quietly. जो धीरे से या धीमे से बात करने के ना सबसे कॉमनली जो तरीके हैं वो तीन है. पहला तरीका है विस्परिंग, जिससे हम हिंदी में या उर्दू में फुसफुसाना कहते हैं, चलो जैसे हम ठीक है कान फोन में बात काटवा करते हैं. दिस इज हाँ कॉल्ड इसमें विस्पर. एंड व्हाट इज दिस कॉल्ड? देखो, हार्ट की जो साउंड होती है ना, इसको मुड़मुड़ कहा जाता है बायोलॉजिकल डेफिनेशन में. और इसका रीजन है इसको मुड़मुड़ क्यों कहा जाता है. इसको मुड़मुड़ इसलिए कहा जाता है क्योंकि बहुत धीमी आवाज होती है. So the second one is murmur, and the third one is what a penguin do. देखो penguin जब बात करते हैं ना, टीवी पे तो हमें बहुत ऊंची आवाज आती है, बट एक्चुअल लाइफ में penguins जो होते हैं ये मम्बल करते हैं. मम्बल होता है बहुत धीमी आवाज, और ये नेचुरली इनकी आवाज इस तरह की होती है. ठीक. तो जो सबसे कॉमन तीन तरीके हैं आहिस्ता बात करने के वो है विस्पर, मर्मर और मम्बल. लेट्स सी व्हाट इज विस्परिंग. विस्परिंग क्या होती है? स्पीक क्वाइटली ऑफन ऑन पर्पस. ये जानबूझ के धीरे बात की जाती है, सो दैट ओनली समवन वेरी क्लोज कैन हियर व्हाट यू आर सेइंग. ताकि जो आपके पास है या फिर जिसको आप सुनाना चाहते हो सिर्फ वही सुने. विस्परिंग विस्परिंग हम अक्सर कान में करते हैं. वी ऑलवेज डू विस्परिंग इन द ईयर ऑफ समवन एल्स, so that nobody can hear what we are discussing. सेकेंड है मुर्मुर. मुर्मुर क्या होता है? ये भी धीरे बात करने का एक तरीका है. स्पीकिंग क्वाइटली ऑफन इन लो कंटिन्यूअस वॉइस, सो इट इज हार्ड टू अंडरस्टैंड. देखो, विस्पर और मुर्मुर में क्या फर्क है? विस्पर जानबूझ के धीरे बात की जाती है, लेकिन मुर्मुर जो होती है ना, ये नेचुरली होता है. जैसे छोटा शर्मीला बच्चा जो होता है वो हमेशा मुर्मुर करता है, वो कभी ऊंची आवाज में या नॉर्मल वॉइस में बात नहीं करता. And then we have mumble. Mumble is also speak quietly in low voice, making it difficult to understand. तो मम्बल और मुरमुर में क्या फर्क है? मुरमुर जो होती है वो कंटिन्यूस स्लो वॉइस होती है, मतलब वो बात ही स्लो तरीके से कर रहा है. लेकिन मम्बल क्या होता है? आप नॉर्मल बात कर रहे हो और नॉर्मल बात करते करते आपने बीच में तीन चार वर्ड्स बिल्कुल आहिस्ता से बोल दिए ताकि सामने वाले को या आगे पीछे वाले को समझ ना आए, तो उसको मम्बल कहते हैं. आई Anyone has any doubt in these three types of voices? Raise your hand or let me know in the chat so that we can move further. Okay, let's move on. There are more ways through which we can speak very quietly, or there are ways, more ways. The first is mutter, the second is hiss, third is croak, fourth is croon, fifth is breathe, sixth is purr. अब ब्रीथ नहीं होता, ब्रीद होता है, और पुर होता है. र पूरा नहीं निकलता. वैसे ही मटर होता है, मटर नहीं होता. तो इसकी प्रोनाउंसिएशन भी सीख लीजिए और देखिए होता क्या. मटर क्या होता है? स्पीकिंग क्वाइटली स्पेशली व्हेन यू आर अनॉयड और एम्बैरेस्ड.
अब मटर भी धीरे बात करने का एक तरीका है, लेकिन ये कब किया जाता है? जब आप शर्मिंदा हो या आपको एम्बैरेसमेंट हो। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। आपको किसी ने किसी के सामने डांट लिया, या फिर जैसे आपने देखा बच्चे क्या करते हैं, जब कोई गेस्ट आता है और उनको डांट पड़ जाती है बच्चों को, तो वो बहुत धीरे से कुछ बोलकर चले जाते हैं कि है ही ऐसा, बस इसके आने पे ही मुझे मार पड़ती है। बहुत धीरे से बात करते हैं ये चीज, उसको मटर कहते हैं। या फिर मम्मी से चांटा पड़ गया सबके सामने, और फिर आप वो धीरे से बोलते हो, हाँ मुझे ही सबके सामने मारना और किसी को तो तुम मारते नहीं हो। सो दैट्स कॉल्ड मटर। एंड द सेकंड इज हिस। अब हिस जो होता है ना, ये होता है स्पीकिंग क्वाइटली व्हेन यू आर एंग्री। और हिस के केस में हमारे जो दांत होते हैं वो जुड़े हुए होते हैं। गुस्से में जब कोई धीरे से बात करता है ना, उसको क्वाइट हिस कहते हैं। जैसे बोलो, आना इधर, तू मेरे घर में, तुझे मजा बताऊंगा। सो ये मैं अपने दांत बीच कर बात कर रहा हूँ, दिस इज कॉल्ड हिस। देन इट्स क्रोक। क्रोक क्या होता है? से समथिंग इन लो रफ वॉइस एज इफ यू हैव ए सोर थ्रोट। इतनी धीरे से बात करो कि सामने वाले को लगे आपका गला खराब है। अब ये कब किया जाता है? ये तब किया जाता है जब आपका मन नहीं होता किसी सामने वाले से बात करने का। मान लीजिए मेरे ऑफिस का एक कलीग है जो बहुत शोर मचाता है और मैं उसको पसंद नहीं करता हूँ ज्यादा, एंड ही कम्स टू मी एंड ही स्टार्टेड आस्किंग मी क्वेश्चंस। और मैं उसको रिप्लाई कैसे, ही सेज हाउ हाउस योर डे गोइंग, मैं उससे ऐसे बात करूँ, या इट्स गोइंग फाइन, एवरीथिंग इज गुड, आई एम जस्ट बिजी, कैन वी टॉक लिटिल बिट लेटर। अब ये जो मैंने किया ना, इसको क्रोक बोलेंगे। मैंने धीरे बात की और इस तरह से बात की जिस तरह से मेरा गला खराब है, और ये साफ साफ दर्शाता है कि मैं इंटरेस्टेड ही नहीं हूँ बात करने में। फिर होता है क्रून। अब क्रून क्या होता है? क्रून एक सॉफ्ट वॉइस होती है जो सामने वाले को आराम दिलाने के लिए इस्तेमाल की जाती है। आपने अक्सर मूवीज में देखा होगा कि हीरोइन, जैसे हीरो एंट्री मारता है, हीरोइन उसको देर से बोलती है, चलो ना यहाँ से, आप क्या कर रहे हो यहाँ सबके बीच में, चलो हम कहीं साइड पे घूमने चलते हैं। तो वो वाली जो आवाज है ना, जिसमें जो इंटीमेट करती है सामने वाले को, या सामने वाले को फील गुड करवाती है, या फील काम करवाती है, दैट्स कॉल्ड क्रून। मीठी आवाज लेकिन धीमी आवाज, दैट्स कॉल्ड क्रून। अब ब्रीथ क्या होता है? आप आपने अक्सर ऐसे लोग देखे होंगे जो फोन पे बात करते हैं और आपके सामने खड़े होकर बात करते हैं, मगर आपको वो पता नहीं लगता वो क्या बोल रहे हैं। अब वो क्या कर रहे होते हैं? वो इतने धीरे से बात कर रहे होते हैं अपनी सांस के साथ कि सामने वाले को सुनाई ही ना दे। फोन पे दूसरे बंदे को सुनाई दे जाता है, मगर अगर मैं साथ खड़ा हूँ मुझे कभी नहीं पता लगेगा व्हाट ही इज सेइंग, बिकॉज ही इज स्पीकिंग अंडर हिज ब्रेथ। सो ब्रीथ इज स्पीकिंग अंडर योर ब्रेथ वेरी क्वाइटली। आप इतने धीरे से बिल्कुल सांस छोड़ते हुए वर्ड्स निकालते हो कि सामने वाले को बिल्कुल नहीं पता लगता। एंड व्हाट इज फोर? फोर इज स्पीकिंग क्वाइटली, दैट साउंड्स हैप्पी और अट्रैक्टिव। धीरे से बात तो करते हो, मगर जिसमें आप खुशी या अपनी अट्रैक्टिवनेस को जाहिर करते हो। जैसे जैसे मुझे गिफ्ट मिल जाएगा अचानक से और मैं धीरे से बोलूँ, यार मुझे तो यही चाहिए था, शुक्र है ऊपर वाले का, तुमने मुझे ये गेम दिला दी, या फिर तुमने मुझे ये मोबाइल दिला दिया। अब ये बात मैं धीरे से कर रहा हूँ, मगर इसमें मेरी खुशी जाहिर हो रही है। So that's called pull. So is there any confusion, or is there anyone who wants to understand something about those three basic low voice speaking types, or these speaking types? किसी को पूछना है इसके बारे में कुछ? You can let me know in the chat or raise your hand. Okay, let's go ahead. So coming to the daily lessons, look at this picture and try to understand what is this man doing or what is going on around with him. इस पिक्चर को देखो और समझो कि ये आदमी क्या कर रहा है। पहली चीज, ये आदमी, यार those who are joining new, I request everyone to please keep their mic on mute and their video off. Okay. So look at this picture and try to understand what is going on around with this man, or what is he actually doing. He is coughing. ये खांसी कर रहा है. So I'll say he is coughing. अब और खांसी आजकल एक ऐसी चीज है जो लोग करना नहीं चाहते। आजकल के दौर में कोई भी खांसना या छींकना नहीं चाहता, तो ही इज डूइंग समथिंग दैट ही डोंट वांट टू डू। अब जो आज हम वर्ड सीखेंगे वो इसी से रिलेटेड है, या जो फ्रेज हम सीख रहे हैं वो इसी से रिलेटेड है। सो द फ्रेज दैट वी आर लर्निंग टुडे इज कफ अप।
अब कफ अप क्या होता है? कफ अप होता है, मैं आपको हिंदी में बताता हूँ पहले कफ अप क्या होता है। जब आपको एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ जाएं किसी को और आपकी मर्जी भी ना हो देने की, उसको कहते हैं कफ अप। लेट्स गो फॉर द मीनिंग। You give someone money, especially if you don't want to. That's called cuff up. We use this phrase when we have to give money to someone and we don't want to give money. इसकी एग्जांपल देखते हैं पहली। I waited for 2 weeks for the phone to arrive. I have to cuff up another 300 rupees for early delivery. मैंने 2 हफ्ते तक इंतजार किया फोन के आने का और फिर मुझे 300 रुपए अपनी जेब से एक्स्ट्रा देने पड़े बिना मेरी मर्जी के, ताकि डिलीवरी फोन की जल्दी हो जाए, फोन जल्दी मेरे तक आ जाए। तो वहां पर मैं बोलूंगा आई हैव टू कफ अप अनदर 300 रुपीज फॉर अर्ली डिलीवरी ऑफ द फोन। वैसे ही हम इसकी एक और एग्जांपल देखते हैं। माई ट्रिप टू द पैलेस वॉज ऑलरेडी माई ट्रिप टू द पैलेस वॉज ऑलरेडी एक्सपेंसिव। मेरा जो मेरी जो ट्रिप थी महल में, वो बहुत पहले ही महंगी थी। एंड आई हैड टू कफ अप एक्स्ट्रा मनी फॉर एंट्री एंड एग्जिट टोल प्लाजा एंड इवन पार्किंग टू। और मुझे एक्स्ट्रा पैसे देने पड़े जबकि मेरी मर्जी भी नहीं थी, किसके लिए? एंट्री करने के लिए और एग्जिट करने के लिए, और साथ में मुझे पार्किंग के भी पैसे देने पड़े। सो आई थिंक एवरीवन इज क्लियर अबाउट व्हाट when to use this phrase cuff up, or someone has any question regarding it? Okay, let's move on with the next word from the daily lesson. Look at this man and try to understand what is going on or wrong with him, or what is he trying to think, or what are his emotions. कि किस mental state में है, क्या कर रहा है? Look, this sign of interrogation, and his eyes are closed and he's rubbing his chin. इसकी आंखें बंद हैं, साइन ऑफ इंटरोगेशन यहाँ बना, और ये अपनी चिन को हिला रहा है, चिन को खारिश कर रहा है अपने अंगूठे से, अपनी उंगली से। बट इसके आईब्रोज खड़े हुए हैं। देखो ये सोच तो रहा है, लेकिन इसके आईब्रोज खड़े और आंखें बंद हैं, वो दिखा रहा है कि ये जो चीज सोच रहा है वो इसको याद नहीं आ रही। So he is thinking about something, he is trying to remember something, but he is unable to do so. So he is thinking and he is trying to remember something which he is very miserably failing. इसको नहीं समझ आ रही, इसको याद नहीं आ रहा, तो इस चीज को हम बोलते हैं ब्रेन फेड। जो एक कंडीशन आती है ना, ये आई बिलीव हम में से हर एक को आती है। कोई बंदा अपना फोन कहीं भूल जाता है, कोई बंदा अपनी चाबियां भूल जाता है। सुबह उसने ऑफिस जाना होता है और उसको चाबी नहीं मिल रही होती, जबकि रात को उसने डेस्क के ऊपर रखी होती है, बेंच में रखी होती है, ड्रॉर में रखी होती है। तो दिस सिचुएशन इज कॉल्ड ब्रेन फेड। इसका एक और एग्जांपल है, आप 10-12 साल के बाद किसी क्लासमेट से मिलते हो ना, आपको उसका नाम नहीं याद आता, लेकिन आपको उसका चेहरा याद होता है, और फिर आप जोर लगाते हो उसका नाम याद करने के लिए, तब भी याद नहीं आता। दैट्स कॉल्ड ब्रेन फेड। तो इसकी डेफिनेशन क्या है? ए शॉर्ट पीरियड व्हेन यू कांट थिंक प्रॉपर्ली और रिमेंबर थिंग्स। ब्रेन फेड वो पीरियड है जिसमें आप चीजें याद करने की कोशिश करते हो मगर आपसे हो नहीं पाती। वो छोटा पीरियड होता है काफी, क्योंकि उसके बाद आप छोड़ देते हो। उसका बाद या तो आप बोलोगे यार छोड़, नहीं याद आता, नहीं सही, या फिर आपको याद आ जाती है। लेकिन ये पीरियड होता है, हर एक के लाइफ में होता है। अब इसकी एग्जांपल्स देखते हैं। आई डिड टेरिबल इन एग्जाम यस्टरडे। मेरा कल एग्जाम बहुत बेकार गया। आई हैड ए ब्रेन फेड, मुझे ब्रेन फेड हो गया। देखो ये जो हम बहाना मारते हैं ना, मान लीजिए हम एग्जाम दे रहे हैं और कोई दोस्त पीछे बैठकर पूछते यार दिखा दे क्या लिखा है इसका आंसर, हम बोलते हैं ब्लैंक हो गया, ब्लैंक हो गया, मुझे नहीं आ रहा कुछ भी, मेरे को ये क्वेश्चन पेपर पढ़ के बिल्कुल ब्लैंक हो गया, या बिल्कुल वाइट वॉश हो गया मेरा पॉइंट। ब्लैंक या वाइट वॉश वर्ड नहीं है, वर्ड है ब्रेन फेड। सो if you are trying to remember something and you are unable to do so, that's called you are having a brain fade. इसकी सेकंड एग्जांपल है, आई हेट द इंटरव्यूज। मुझे नफरत है इंटरव्यूज से। आई जस्ट गेट ब्रेन फेड व्हेनेवर आई एंटर द रूम। मेरे को भूल जाता है सब कुछ जैसे ही मैं कमरे के अंदर जाता हूँ। और एक और एग्जांपल देखते हैं। जैसे मैंने कहा था पहले, आई मेट एन ओल्ड कलीग। मैंने एक पुराने अपने साथी को देखा। आई रिमेंबर हिज फेस बट नॉट हिज नेम। मेरे को उसका चेहरा याद है मगर उसका नाम याद नहीं है। आई हेट ब्रेन फेड। मुझे नफरत है अपनी इस भूलने की आदत से। तो ब्रेन फेड समझ आई सबको क्या होता है? ब्रेन फेड एक ऐसा पीरियड आता है जिसमें आप कुछ चीज याद करने की कोशिश करते हो मगर वो याद नहीं आती। इट्स a very short period when you can't think properly or you try to remember something and you are unable to remember it. So anyone has any question regarding brain fade, or shall we move on?
I think we shall move on. No one has any question today. So let's come to the another section. Wait, someone has, I think, raised his hand in the chat. Okay, Naval, you have a question? Let me unmute you. हाँ जी नवल, बताओ क्या क्वेश्चन है आपका? I think you don't have any question. हमने बस chat में लिख दिया. Okay, so move on. Let's come to the other section of our regular classes where we have. Okay, no sir, he don't have any question. Where we have separated the grammar and pronunciation part, and we are coming to this pronunciation part and adding word root analysis. अब देखो वर्ड रूट एनालिसिस जो पहली बार देख पढ़ रहे हैं इस क्लास को, वो समझो वर्ड रूट एनालिसिस क्या होता है. वर्ड रूट एनालिसिस होता है वो तरीका जिससे आप पता करते हो कि ये वर्ड कहाँ से बना, या इसका क्या मीनिंग है, इसका एक्चुअल वर्ड क्या है, और इसका सुफिक्स या प्रीफिक्स क्या है. सुफिक्स होता है जो वर्ड के आगे लगता है पार्ट, प्रीफिक्स होता है जो वर्ड से पहले लगता है. इससे पहले हम ऑलरेडी कर चुके हैं एक सेशन वर्ड रूट एनालिसिस का, जिसको देखना है वो देख सकते हैं, सेशन 6. अब हम आज के सेशन में देखते हैं हमारे पास क्या है. तो द फर्स्ट इज एक्रो. एक्रो क्या होता है? एक्रो होता है हाइट, टॉप, टिप या बिगिनिंग. शुरुआत, ऊंचाई या लंबाई, या फिर टिप. टिप होता है ऊंचा कोना. और एक्रो से कई सारे वर्ड बनते हैं. ये एक सुफिक्स है. एक्रो जो है ये सुफिक्स है. अब अगर मैं इसको बैट के पीछे लगाऊंगा ना, जैसे एक्रोबैट. एक्रोबैट होता है हाई वॉकर. अब हाई वॉकर क्या होता है? अब में से पता है किसी को हाई वॉकर क्या होता है? मैं बताता हूँ. जिम्नास्टिक्स मालूम है? जो एक्रोबेटिक्स करते हैं. एक्रोबेटिक्स क्या होता है? एक डांस की टाइप होती है जिसको एक्सरसाइज की तरह लिया जाता है. ये अक्सर जिम्नास्टिक्स करते हैं एथलीट्स या ओलंपिक में. इसका एक अलग से स्पोर्ट है. एक्रोबैट्स वो लोग होते हैं जो एक्रोबेटिक्स का डांस करते हैं या जो जिम्नास्टिक्स में पार्टिसिपेट करते हैं, वो एक्रोबैट्स होते हैं. वैसे ही एक्रोनम. अब एक्रोनम क्या होता है? एक्रोनम वो वर्ड्स होते हैं जो कैपिटल लेटर्स से बनते हैं, वर्ड के पहले लेटर से. जैसे GOAT, ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम्स. तो GOAT उसका एक्रोनम है. ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम्स का एक्रोनम GOAT है. प्राइम मिनिस्टर का एक्रोनम PM है. चीफ मिनिस्टर का एक्रोनम CM है. और थर्ड वर्ड है एक्रोफोबिया. अब मैंने पहले सेशन में बताया था, फोबिया जिसके साथ लगा होगा वो फेयर दिखाता है. फोबिया मतलब फेयर, और एक्रो है हाइट. तो सो एक्रोफोबिया इज फेयर ऑफ हाइट. देन देयर इज अ सुफिक्स कॉल्ड एक्ट एंड देयर इज अ प्रीफिक्स कॉल्ड एक्ट. देखो, आप एक्ट के आगे भी वर्ड लगा सकते हो और एक्ट के पीछे भी. और इसका एक्ट का मीनिंग होता है डू, मतलब कर्म या करना. जैसे एक वर्ड है एक्टिविटी. देखो, एक्ट, EVT, एक्टिविटी. एक्टिविटी होता है कुछ करना, समथिंग दैट ए पर्सन डू, काम जो कोई आदमी करता है. वैसे ही अब इसमें क्या हुआ, एक्ट के आगे वर्ड लगा. वैसे ही तो वर्ड है रिएक्ट. रिएक्ट के पीछे, एक्ट के पीछे लगा लिया हमने री, और वो बन गया रिएक्ट. रिएक्ट होता है किसी चीज का रिस्पॉन्स, टू डू समथिंग इन रिस्पॉन्स. और वैसे ही इंटरेक्शन. देखो, इंटर एक्शन. तो इंटरेक्शन क्या हो गया? कम्युनिकेशन बिटवीन मोर देन वन. इंटरेक्शन हमेशा एक बंदे से ज्यादा में होती है. इंटरेक्शन के लिए आपको दूसरा बंदा चाहिए ही चाहिए. लेकिन कम्युनिकेशन एक बंदा अकेला कर सकता है. वो कोई क्लिप रिकॉर्ड करके यूट्यूब पे डाल देगा, या रेडियो पे कोई वॉइस मेल ब्रॉडकास्ट कर देगा, या न्यूज़पेपर पे छाप देगा, या किसी को लेटर लिख देगा, तो कम्युनिकेशन हो गया. कम्युनिकेशन कैन बी वन साइडेड, कैन बी टू साइडेड, मगर इंटरेक्शन हमेशा टू साइडेड होती है. उसके लिए आपको एक सेंटर, एक रिसीवर चाहिए ही होता है. एंड द थर्ड इज एयर. AER, एयर. या फिर इसके आगे ओ भी लगता है कई बार, AERO, एरो. देखो, AER का मतलब होता है एयर, हवा. फर्स्ट वर्ड है एरिएट. एरिएट होता है किसी चीज को हवा लगाना, टू लेट एयर रीच समथिंग. जैसे हम कहते हैं ना, यार कंबल के अंदर बड़ी स्मेल आ रही है, इसको धूप में थोड़ा और हवा लगने दो. लेट द ब्लैंकेट एरिएट फॉर सम टाइम ऑन द रूफ टॉप. कंबल को छत पे छोड़ दो थोड़ी देर के लिए और इसको हवा लगने दो. वैसे ही आता है एरियल. एरियल होता है हवा से रिलेटेड. जैसे एरियल एंटीना. प्रीवियसली वी यूज्ड टू हैव एरियल एंटीना.
मतलब वो एंटीना जो हवा के जरिए सिग्नल कैच करते थे। और फिर आता है एरोस्पेस। एरोस्पेस हो गया एक स्पेस, एक जगह जो हवा में है। फिर आ गया एग्र, AGR एग्र। इसका इसके आगे आई भी लगता है और इसके आगे ओ भी लगता है। तो अगर आई लगेगा तो बन जाएगा एग्री, और ओ लगेगा तो बन जाएगा एग्रो। और ये जो है ना वर्ड AGR एग्र, इसका मीनिंग होता है फार्मिंग, किसानी या खेती बाड़ी। तो पहला वर्ड हम देखते हैं एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर हो गया मैनेजमेंट ऑफ लैंड। एक जमीन है, आप उसका किस तरह से इस्तेमाल करते हो, दैट्स कॉल्ड एग्रीकल्चर। फिर एग्री बिजनेस हो गया कि आप अपने जमीन का इस्तेमाल कर कर कोई बिजनेस चलाते हो, आप पैसा बना रहे हो। मेकिंग मनी बाय यूटिलाइजिंग लैंड इज कॉल्ड एग्री बिजनेस। एंड देन एग्रेरियन। एग्रेरियन क्या होता है? एग्रेरियन वो चीज होती है जो लैंड की मैनेजमेंट से रिलेटेड है। जैसे sugar cane is a huge agrarian business, या growing sugar cane is a huge agrarian business। मतलब गन्ने की जो खेती है वो बहुत बड़ा एग्रेरियन बिजनेस है, कि मैनेजमेंट ऑफ लैंड से रिलेटेड बहुत बड़ा बिजनेस है। So I hope everything is clear about these four words, or someone has to say something or ask something. सर ये चीजें तो क्लियर हो गई, समझ में आ रही हैं, लेकिन ये हम किन चीजों से कोरिलेट करेंगे, इनका फ्यूचर में क्या यूज रहेगा? आप इनके जब आप इनके सेंटेंसेस पढ़ोगे ना, हम आगे पढ़ेंगे इनके कैसे सेंटेंसेस में इस्तेमाल करना है। आई थिंक हम इसका 10th सेशन के बाद हम इसके सेंटेंसेस को भी इंक्लूड कर देंगे। तब आप देखोगे कि ये वर्ड्स कहाँ यूज होते हैं। और फॉर नाउ राइट डाउन दीज वर्ड्स ऑन योर नोटपैड, ताकि आपको मीनिंग पता हो। एक्रोबैट का क्या मीनिंग है, एक्रोफोबिया का क्या मीनिंग है, या एग्रीकल्चर का क्या मीनिंग है। देखो, रूट वर्ड एनालिसिस हम सिर्फ इसलिए करते हैं ताकि हमें पता लग जाए कि वर्ड का एक्चुअल मीनिंग क्या है। कई बार हमारे सामने कुछ ऐसे वर्ड्स आ जाते हैं जिसका हमें मीनिंग नहीं पता होता। जैसे हमने लास्ट टाइम देखा था, एबिस एक ऐसा वर्ड था जिसका मीनिंग किसी को भी नहीं मालूम था, लेकिन ए का मीनिंग होता है विदाउट बॉटम। और वहां से हमने एबिस का मीनिंग निकाल लिया था और हमारा आंसर सही निकला था। तो ये चीज जो है ना, कि वर्ड्स को पढ़कर उसका मीनिंग समझना, ये रूट वर्ड एनालिसिस और उसके प्रोनाउंसिएशन में आपको समझ आएगा। आई होप क्लियर है, या shall we move on into more details with this? Yes, sir. Okay. Sir, please explain this acrobat. एक्रोबैट, ओके। देखो, जिसको हम बोलते हैं Yes, ना sir. ये जिम्नास्टिक है। जिम्नास्टिक मालूम है किसी को क्या होता है? जिम्नास्टिक वो बंदा होता है जो अलग अलग स्टंट्स करता है, दो बार्स के ऊपर चढ़ के अपने हाथों पे लटक कर या अपने पाँव से, और उल्टी सीधी वो कूदियां मारता है हवा में। ओलंपिक्स में देखा किसी ने? या मैं आपको दिखाऊं अभी स्क्रीन? वेट, लेट जस्ट वेट फॉर 1 मिनट, लेट मी शो यू। और इज इट क्लियर? It is clear. It is clear. ओके, थैंक यू, थैंक यू। तो जिम्नास्टिक्स को ही एक्रोबैट एक्चुअली में कहा जाता है। जो वो बंदा जो जिम्नास्टिक करता है उसको हम एक्रोबैट बोलते हैं। और एक्रोबैटिक्स एक सेपरेट ब्रांच है डांस की। आप टाइप्स ऑफ डांसेस में देखोगे ना, जिसमें भांगड़ा, जैज और कपल डांसेस होते हैं, फिर उसमें एक डांस की टाइप है एक्रोबैट्स या एक्रोबैटिक। एक्रोबैटिक एक स्पेशल टाइप है डांस की, जो लोग पतले होने के लिए इस्तेमाल करते हैं, स्लिम होने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और उसमें डांस को एक एक्सरसाइज की तरह लिया जाता है। So let's move on with the next section. Coming to the last section of today's session is English grammar. हमने last time subject verb agreement के 4 rules पढ़े थे, उसी को हम आगे continue करेंगे। So let's come to the rule number 5. That's called rule of proximity. Proximity होता है relation, ठीक है? तो रूल ऑफ प्रॉक्सिमिटी का मतलब हुआ रिलेशंस के रूल्स। और ये किस पर अप्लाई होते हैं? ये कोरिलेटिव कंजंक्शंस पे अप्लाई होते हैं। देखो, कंजंक्शंस वो वर्ड्स होते हैं जो दो या दो से ज्यादा वर्ड्स या सेंटेंसेस को आपस में जोड़ते हैं, ठीक है? Just give me 1 second, let me turn off the mic of everyone. Okay, so conjunctions are those words which can combine phrases, clauses or words from different sentences. तो लेकिन कोरिलेटिव कंजंक्शंस कौन से होते हैं? कोरिलेटिव कंजंक्शंस वो कंजंक्शंस होते हैं जो एक दूसरे के साथ एग्जिस्ट करते हैं, एक दूसरे के बिना उनकी सेंस पूरी नहीं बनती। या जस्ट गिव मी 1 second, लेट मी सी whose mic is on. नवल,
यस सर। भाई माइक ऑफ कर दो भाई, ओके सर। थैंक यू। सो कंजंक्शंस, कोरिलेटिव कंजंक्शंस के बारे में हमारी बात हो रही थी, और आज का जो हमारा सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का जो रूल है वो इन्हीं के आगे पीछे घूमता है। देखो ये एक है इसका इधर ही इज माई ब्रदर और ही इज माई बेस्ट फ्रेंड, या तो ये मेरा भाई है या मेरा बेस्ट फ्रेंड है। वैसे ही एक होता है नीदर, एक होता है नॉर। नीदर यू आर गोइंग विद मी नॉर यू आर सेंडिंग योर ब्रदर विद मी, ना ही तुम मेरे साथ आ रहे हो और ना ही तुम अपने भाई को मेरे साथ भेज रहे हो। थर्ड इज और। अब और जो है ना ये अकेला भी एग्जिस्ट करता है और ये कोरिलेटिव कंजंक्शन भी है। अगर ईदर के साथ लग गया तो और, जैसे हमने फर्स्ट टाइप में देखा था, और नीदर के नॉर में और होता है। और वैसे फोर्थ है नॉट ओनली बट ऑल्सो। इसका मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको। नॉट ओनली अकेला एग्जिस्ट नहीं करेगा और बट ऑल्सो भी एग्जिस्ट नहीं करेगा अकेला कोरिलेटिव कंजंक्शंस के केस में। हम हालांकि हम इनको अकेले यूज कर सकते हैं, वो हम आगे देखेंगे कैसे। बट ये वाले कोरिलेटिव कंजंक्शंस जो होंगे ना, इसको भी हम सेपरेटली पढ़ेंगे आगे ग्रामर में, लेकिन अभी ये रूल आ गया इसमें तो समझ लो इसको। नॉट ओनली ही इज ए गुड पेंटर बट ऑल्सो ए गुड सिंगर। वो सिर्फ अच्छा पेंटर ही नहीं है बल्कि वो एक अच्छा सिंगर भी है। नॉट ओनली ही इज ए गुड स्टूडेंट इन स्टडीज बट ऑल्सो ही इज ए गुड स्पोर्ट्समैन। वो सिर्फ पढ़ाई लिखाई में अच्छा नहीं है बल्कि वो खेलने कूदने में भी अच्छा है। तो नॉट ओनली नेगेटिव साउंड करता है मगर इसका जो सेंस होता है वो अफर्मेटिव होता है। ये दिखता नेगेटिव है मगर ये नेगेटिव होता नहीं है। और ये वाला जो रूल है ना, ये इन चारों के आगे पीछे घूमता है। अब रूल क्या है, जब भी किसी सेंटेंस में कोरिलेटिव कंजंक्शन आएगा तो हम सब्जेक्ट के जो देख जो सब ओके, वी आर लेफ्ट विद ओनली 10 मिनट्स। सो द वर्ब शुड एग्री विद द सब्जेक्ट व्हिच इज क्लोजर। देखो इधर और के केस में जो सब्जेक्ट और के पास होगा ना, हम उसके हिसाब से वर्ब को रखेंगे। नीदर नॉर के केस में जो सब्जेक्ट नॉर के पास होगा हम उसके हिसाब से वर्ब की फॉर्म को बनाएंगे कि वो प्लूरल है या सिंगुलर वर्ब है। वैसे ही बट ऑल्सो के पास जो होगा, मतलब पूरे सेंटेंस में नॉट ओनली भी होना चाहिए और बट ऑल्सो भी होना चाहिए, और बट ऑल्सो के पास वाला जो सब्जेक्ट होगा हम उसके हिसाब से वर्ब की प्लूरैलिटी को वो डिफाइन करेंगे। मतलब हम देखेंगे कि वर्ब सिंगुलर होगा या प्लूरल, वो डिपेंड करेगा कि और नॉर या बट ऑल्सो के पास कौन सा सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर आएगा, सब्जेक्ट अगर प्लूरल प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल आएगा। हम इसकी एक एग्जांपल देखते हैं। ईदर अहमद और हिज ब्रदर आर गोइंग टू द ब्रदर्स आर गोइंग टू द मार्केट टुडे। अब देखो ईदर अहमद, या तो अहमद और या फिर हिज ब्रदर्स, उसके भाई। देखो ब्रदर्स प्लूरल है, अहमद सिंगुलर है। अहमद एक है और ब्रदर्स अनेक है। और मैंने क्या कहा कि वर्ब जो है वो इसके और के साथ वाला जो सब्जेक्ट है उसके हिसाब से आएगा। अब ब्रदर्स प्लूरल है तो यहाँ पर आएगा आर गोइंग टू द मार्केट। ठीक है, अगर ब्रदर्स की जगह ब्रदर होता तो इज गोइंग टू द मार्केट आता। हम देखते हैं इसका सेकंड एग्जांपल। ईदर द जूनियर्स और दियर कमांडर इज गोइंग टू टेक द चार्ज। या तो जूनियर्स, अब जूनियर्स प्लूरल है, ठीक है, या फिर उनका कमांडर दियर कमांडर, उनका कमांडर एक है। अब कमांडर और के पास आ गया, ठीक, तो इसलिए हमने यहाँ पर इज का इस्तेमाल किया। इज सिंगुलर फॉर्म है वर्ब की, ठीक है। और सेम केस आप नीदर नॉर में भी देखोगे। इधर और की जगह अगर आप नीदर नॉर लगा दोगे तो सेम सिचुएशन बन जाएगा। अब नॉट ओनली बट ऑल्सो का देखते हैं। नॉट ओनली अब्दुल, ना सिर्फ अब्दुल, बट ऑल्सो हिज ब्रदर, बल्कि उसका भाई भी इज ए गुड पेंटर टू। उसका भाई भी एक बहुत अच्छा पेंटर है। अब देखो ब्रदर सिंगुलर है, इस सेंटेंस में दो सब्जेक्ट है अब्दुल और ब्रदर, मगर बट ऑल्सो के पास कौन सा है, ब्रदर, तो इसलिए इज लगा। अगर ब्रदर्स होता तो आर लगता। आई होप ये क्लियर है सबको। ओके लेट्स मूव ऑन। नॉट ओनली करीम
but also his sons are good at painting. ना सिर्फ करीम मगर उसके बेटे, बेटा नहीं उसके बेटे सन्स और गुड एट पेंटिंग, पेंटिंग में बहुत अच्छे हैं, मतलब वो अच्छे पेंटर हैं। देखा यहाँ से हमें पता लगता है कि बट ऑल्सो के साथ वाला जो वर्ब होगा ना उसको देखना, अगर वर्ब सिंगुलर है तो ये सॉरी सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर आएगा, अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल आएगा। So let's move on to the last rule that we are learning today. अब इसमें है indefinite pronouns, वो हमेशा सिंगुलर होते हैं। अब indefinite pronouns कौन से होते हैं जो कॉमनली यूज होते हैं? वो होते हैं ईदर, नीदर, ईच, एवरीबडी, एवरीवन। देखो नाउन क्या हो, प्रोनाउन क्या होता है? प्रोनाउन वो वर्ड्स होते हैं जो नाउन को रिप्लेस करते हैं, ठीक है? तो ये वर्ड्स हैं, ये इंडेफिनिट प्रोनाउंस हैं, और इंडेफिनिट प्रोनाउंस को हमेशा सिंगुलर लिया जाता है। देखो हमने पीछे पढ़ा था ईदर और अगर इकट्ठे आए तो क्या होता है, लेकिन अगर ईदर, नीदर, ईच ये अकेले ही आए तो फिर क्या होता है? हम देखते हैं इसमें। ईदर ऑफ माई ब्रदर्स, मेरे भाइयों में से कोई एक, इज गोइंग टू द वेडिंग। देखो सब्जेक्ट है ब्रदर्स मगर साथ लगा हुआ है ईदर, तो ईदर ऑफ माई ब्रदर्स, मेरे भाइयों में से कोई एक शादी पे जाएगा, इज गोइंग टू द वेडिंग। समझ आ गया? जहां पर ईदर अकेला होगा, नो मैटर आपका सब्जेक्ट क्या है, आपका वर्ब हमेशा सिंगुलर रहेगा। वैसे ही हम देखते हैं नीदर के केस में, नीदर ऑफ माई स्टूडेंट्स इज पुअर इन स्टडीज, मेरे स्टूडेंट्स में से कोई भी कमजोर नहीं है पढ़ाई में। उसके बाद हम देखते हैं नोबडी फ्रॉम ऑल ऑफ अस इज फेलिंग दिस एग्जाम, हम में से कोई भी नहीं इस एग्जाम को फेल करेगा। समझ गए? नोबडी लगा हुआ है अकेला और वर्ब जो है वो सिंगुलर रहेगा, जबकि सब्जेक्ट है ऑल ऑफ अस, हम सब लोग, ऑल ऑफ अस, ऑल ऑफ अस प्लूरल है, तो सब्जेक्ट प्लूरल है मगर नोबडी लगा हुआ है, एक इंडेफिनिट प्रोनाउन है साथ में, तो इसलिए वर्ब जो होगा वो सिंगुलर रहेगा। many a man has climbed the Everest, देखो many a man, अब many a कहाँ यूज होता है? जहां पर आपको बहुत सारे ग्रुप्स दिखाने हो, बहुत सारे लोगों ने एवरेस्ट की चढ़ाई की है। समझ गए? मैन जो है वो प्लूरल है मैन का, मैन मतलब एक आदमी, मैन मतलब बहुत सारे आदमी, तो बहुत से आदमियों के ग्रुप्स ने एवरेस्ट की चढ़ाई कर रखी है, कर रखी है नहीं, कर रखी है। सो आई होप ये क्लियर है सबको, या किसी को कुछ पूछना है इसमें? We have 4 minutes, you can ask anything. Is it clear to everyone, or you can let me know in the chat, or if someone wants to ask something from the previous sessions. आपको पिछले सेशंस में से कुछ पूछना है, प्लीज लेट मी नो, और जस्ट लेट मी नो इन द चैट इफ देयर इज एनीथिंग दैट इज बजिंग यू और यू आर फेसिंग एन इशू विद। और एक चीज और, जिन लोग का रह गया ना, टेल मी समथिंग अबाउट योरसेल्फ इन 100 words, they can still send me, because lot of people are still sending me their introduction about introduction, and we are reviewing it on daily basis. मेरे पास आज 4 ईमेल आए थे टेल मी समथिंग अबाउट योरसेल्फ के। So if you want, you can send it to me either on WhatsApp, or you can comment it on any of the video on the YouTube, or you have my email address already. और जिनके पास नहीं है वो या तो प्रीवियस सेशन को देख लें, सेशन 6 को या 5th को, या फिर मैं ग्रुप में डाल दूंगा अभी the means through which you can reach me, and we can get it reviewed so that we can start working on our interview skills once again. So is it clear to everyone, or there is something you want to ask? Okay, there is no one who is asking me anything, so we shall continue in the next session. You have been very wonderful. Thank you everyone for attending this session. I hope you spent your... Okay, there is someone in the chat. सारा इफेक्टिव तरीके से कैसे याद रखना? Okay, there is a question. सारा इफेक्टिव तरीके से कैसे याद रखना है? See, there are 4 ways actually through which you can learn. First is you can write it daily, then you can read it daily, then you have to learn, watch it daily and speak it daily. आपको यही 4 काम करने हैं। आपको डेली बोलना है इस लैंग्वेज को,
आपको डेली इस लैंग्वेज को लिखना है, आपको डेली इस लैंग्वेज को पढ़ना है और आपको डेली इस लैंग्वेज को देखना है, दूसरों को बोलते हुए देखना है। तो ये 4 आप काम करो, आपको ये सब याद होना शुरू हो जाएगा। एंड इट्स नॉट मैंडेटरी कि आप हर सेशन को याद रखो पूरी तरह। आपको जो याद रखना आप उतना याद रखो, बाकी अपने आप माइंड में बैठ जाएगा। जिसने इंट्रोडक्टरी वीडियो देखी होगी ना, उसको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा कि आपका माइंड सबकॉन्शियसली कैसे अपने अंदर चीजें अब्सॉर्ब करना शुरू कर जाता है और आपको पता भी नहीं लगता है। बहुत सारे वर्ड्स ऐसे हैं जो हम सारे लोग डेली लाइफ में पहली बार सुनते हैं, मगर वो हमारे दिमाग में बैठ जाते हैं और हम उनको हमेशा याद नहीं रखते, मगर वो एक ऐसी जगह याद आ जाते हैं जहाँ उसकी जरूरत हो, तो वो हमारे सबकॉन्शियस माइंड में चले जाते हैं। और ये चीज सिर्फ प्रैक्टिस से आएगी। मतलब आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप डेली का सेशन रटो या डेली का सेशन लिखो। आप चाहे 10 मिनट लगाओ दिन के, मगर एक टाइम मुकर्रर रखो दिन का कि 10 मिनट के लिए मैं पढ़ूंगा, 10 मिनट के लिए मैं देखूंगा एक मूवी इंग्लिश में पूरी सबटाइटल्स के साथ, और फिर आहिस्ता आहिस्ता सबटाइटल्स हटा दूंगा, बिना सबटाइटल्स के देखूंगा। और 10 मिनट के लिए मैं लिखूंगा कोई ऐसे या पैराग्राफ या कुछ भी, और 10 मिनट के लिए मैं किसी के साथ इंग्लिश बोलूंगा। और अगर कोई नहीं मिलता तो आप मुझे कॉल कर सकते हो किसी भी टाइम। आई एम वेरी मच हैप्पी टू टॉक टू यू इन एनी लैंग्वेज यू वांट। So I think everyone has cleared his doubt. Thank you guys. You have been a wonderful audience. We'll surely meet again.